दोस्तों, मैं हूं आरती। संस्कृति आईएएस के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। मैं फिर से हाजिर हूं एक नए टॉपिक को लेकर के। तो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक यहां पर आया है कि क्या गाय जो जुगाली करती है जुगाली मतलब वो मुंह चलाती, खाना खाने के बाद उसको डाइजेस्ट करने के लिए लगातार उनका मुंह चलता रहता है, उसको जुगाली बोलते हैं। तो उससे मीथेन गैस निकलती है। तो इसलिए जो है गायों की जुगाली पर या जानवरों पर जो है टैक्स लगाया जा रहा है। और इस टैक्स को लगाने वाला जो है पहला देश जो है यहाँ पर डेनमार्क बन गया है। ठीक है, तो डेनमार्क ने आखिरकार ऐसा क्यों किया है? क्या इतनी मात्रा में यहाँ पर मीथेन गैस का उत्सर्जन हो रहा है कि आप जो है जानवरों की जुगाली, यहाँ पर जो है गाय के अलावा सुअर वगैरह अन्य जानवरों को भी शामिल किया गया है, लेकिन मुख्य रूप से जो है गाय को शामिल किया गया है। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे आखिरकार जो है ये फैसला यहाँ पर इस देश के द्वारा क्यों लिया गया है। देखो क्या लिखा है, गायों की डकार। ठीक है, कल को ऐसा होगा आप भी डकार लेंगे, आप पर भी जो है टैक्स लग सकता है। अगर आपके डकार से जो है मीथेन गैस या फिर जो है कार्बन उत्सर्जन जो है ज़्यादा हुआ तो कभी भी किसी पर भी डकार के लिए टैक्स लग सकता है। कुछ दिन पहले भी एक टैक्स चर्चा में चल रहा था कि जो है एक तरीके से सड़क पर चलने पर टैक्स लगेगा। तो वैसे भी इतने सारे टैक्स भर ही रहा है इंसान, एक टैक्स और यहाँ पे आ गया है नया। तो डेनमार्क की बात करें तो उत्तरी यूरोप में स्थित है। लगभग यहाँ पर जो है 400 से अधिक छोटे छोटे जो है द्वीप हैं, उन सब से मिलकर बना हुआ है। तो इस देश के बारे में हम बाद में पढ़ लेंगे कि करेंसी क्या है, कैपिटल क्या है, कहाँ पर अवस्थिति है। पहले जो है हम आर्टिकल को समझते हैं कि ऐसा क्यों किया गया। तो मुख्य बिंदु क्या है, डेनमार्क जो है दुनिया का पहला ऐसा देश है जो गाय, भेड़ और सुअर जैसे जानवर पालने वाले किसानों पर कार्बन टैक्स लगाएगा। इसीलिए तो परेशान रहते हैं किसान, इतने किसानों पर टैक्स लगा रहा है कार्बन। देखो है ये बात कि लगभग जो डेनमार्क का 60% एरिया है ना, वहाँ पर खेती किसानी ही होती है, पशुपालन वगैरह ही होता है। लगभग अगर बात करें तो 140 देश दुनिया भर के ऐसे हैं जहाँ पर जो है डेनमार्क से जो है डेयरी प्रोडक्ट्स जाते हैं। तो समझ लो कितनी बड़ी मात्रा में जो यहाँ पे पशुपालन किया जा रहा है। इतनी बड़ी मात्रा में पशुपालन किया जा रहा है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर पशुओं के द्वारा जो है मीथेन गैस का उत्सर्जन जो अच्छा खासा हो रहा है। फसलों के द्वारा भी होता है। आपने चावल की खेती के बारे में पढ़ा होगा, वहाँ पे भी जो गैस का उत्सर्जन होता है। ठीक है, देखो और क्या लिखा, मीथेन गैस उत्सर्जन को कम करने और पर्यावरण को बचाने के लिए सरकार ने फैसला लिया। तो जब सरकार से पूछा गया कि इतना अजीबोगरीब फैसला क्यों लिया है भाई आपने, किसानों पर जो है जानवरों के ऊपर टैक्स लगा रहे हो, वो तो बच जाता है टैक्स से ऐसे मामलों में। तो उन्होंने बोला कि भाई हम पर्यावरण को बचाना चाहते हैं, कार्बन उत्सर्जन को कम करना चाहते हैं। अभी मैं आपको बताऊंगी आगे कि कार्बन उत्सर्जन जो है देश में जानवरों के द्वारा कितना किया जा रहा है। इतना ज़्यादा कार्बन उत्सर्जन इनके द्वारा किया जा रहा है, हमें उपेक्षा नहीं थी। और एक बात जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है जिसकी वजह से ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट होता है, लेकिन जो मीथेन गैस है अगर हम 20 सालों का ब्यौरा उठाकर रखें तो ऐसा माना जाता है कि जो मीथेन गैस है जो ग्लोबल वार्मिंग मतलब जो है एक तरीके से हमारी पृथ्वी का जो गर्म हो रही है ज़्यादा तेज़ी से, तो उसमें जो है ज़्यादा इसका पार्टिसिपेशन ज़्यादा है मीथेन गैस का। कार्बन डाइऑक्साइड जो उतना जो है टेम्परेचर इंक्रीज नहीं कर रही पृथ्वी का जितना मीथेन गैस कर रही है। इसीलिए जो इस पर कंट्रोल लगाने की बात की जा रही है। और वैसे भी बहुत सारे प्राकृतिक कारण हैं जिनसे मीथेन गैस उत्सर्जन होता ही होता है। तो अगर हम इन चीज़ों पर जो है लगाम नहीं लगाएंगे तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ जो है साइड इफ़ेक्ट्स यहाँ पर हमें देखने को मिलेंगे। इसकी भरपाई कैसे करेंगे किसान? तो किसानों को बोला गया है कि जो है टैक्स दीजिए। तो अब सरकार से प्रश्न ये पूछा जा रहा है कि क्या टैक्स लेने मात्र भर से कार्बन उत्सर्जन या मीथेन गैस उत्सर्जन कम हो जाएगा, पर्यावरण को आप बचा लेंगे? तो सरकार ने बोला है जो पैसा टैक्स से हमें मिलेगा हम उससे जो है एक तरीके से वृक्षारोपण करेंगे, जंगलों को बनाएंगे। तो उन्होंने जो है यही तर्क यहाँ पर दिया है। और साथ में ये भी बोला है कुछ ऐसी टेक्नोलॉजीज़ को हम लेकर के आएंगे जो खिलाने से जो है जानवर जो है जब जुगाली करे तो वहाँ से जो है मीथेन गैस का उत्सर्जन थोड़ा कम कर पाए। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब डकार से परेशानी आपको बताई दी, जो है मीथेन मुंह से बाहर निकलती है, ये उनका कहना है। और पर्यावरण के लिए जो है मीथेन जो है कार्बन डाइऑक्साइड से ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि आपको मैंने बताया कि जो है ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट या फिर जो ग्लोबल वार्मिंग में पार्टिसिपेशन जो है मीथेन गैस का कार्बन डाइऑक्साइड से ज़्यादा है, ज़्यादा गर्म करता है। ठीक है, गाय जो है देखो सालाना जो है 100 किलो मीथेन छोड़ती है। एक गाय जो है 100 किलो मीथेन छोड़ती है। अगर हम बात करें ऑल ओवर वर्ल्ड में तो लगभग 100 करोड़ गायें हैं जिसमें 31 करोड़ भारत में हैं।
31 करोड़ भारत में है, फिर है चीन है, फ्रांस है, अमेरिका है, अलग अलग देशों में अलग अलग है कि इतनी इतनी है, ठीक है। अब यहाँ पे 1 टन अगर मीथेन का उत्सर्जन किसी ने किया तो कितने 40 यूरो टैक्स लगेगा। कंफर्म तो नहीं है मुझे, आई थिंक 3600 रुपये अगर देखेंगे तो, ठीक है। तो लगभग 3600 रुपये है, एक बार चेक कर लीजिएगा, यूरो को कन्वर्ट करिएगा इंडियन करेंसी में, तो 40 यूरो का टैक्स जो है यहाँ पर देना होगा 1 टन मीथेन गैस के उत्सर्जन पर। डेनमार्क में गाय है, भेड़ है, सुअर है, यहाँ पर जो भी ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट हो रहा है या उत्सर्जन हो रहा है, पशुपालकों पर टैक्स दिया जा रहा है। इन्होंने बोला है कि 2030 तक हम क्या करेंगे, 2030 तक जो है गैसों की जो ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन है उसको हम लेकर के आएंगे 1990 के स्तर से 70% तक, ठीक है। तो मतलब क्या है, जितना भी 1990 में जो है ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन रहा होगा उतना तो हम लेके नहीं आ पाएंगे, उसका जितना भी 70% होगा उतना हम लेकर के आएंगे। कब तक, 2030 तक, ठीक है, याद रखना है आपको। ये बढ़ाएंगे अभी बाद में लगभग जो है 9100 रुपये हो जाएंगे। अब उसको आप कन्वर्ट करेगा अपने आप से कि 9100 रुपये में कितने यूरोज़ होंगे, ठीक है। डेनमार्क में एक गाय प्रतिवर्ष जो है 6.6 टन कार्बन डाइऑक्साइड जो है उत्सर्जन या उत्पादन करती है। डेनमार्क के पशुपालकों पर प्रति टन CO2 पर 300 क्रोनर या $43 का कर लगाया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर यूरो में दिया हुआ, यहाँ पर डॉलर में दिया होता, $43 है, ठीक है। तो 300 क्रोनर, इसका मतलब है कि जो है डेनमार्क की ऑफिशियल करेंसी कौन सी है, क्रोनर। 2025 तक इसे बढ़ा करके 750 क्रोनर हो जाएगा, $108 इंडियन करेंसी में लगभग 9100 रुपये, ठीक है। एक बार चेक कर लीजिएगा इसको। यह कर जो है जलवायु लक्ष्यों को पूरा करने के लिए लगाया जा रहा है कि जलवायु लक्ष्य तो हमसे ऐसे पूरे हो नहीं रहे हैं, किसी से कहीं से पैसा मांगो तो मिल नहीं रहा है। अभी आपने देखा COP29 में जो है विकसित देशों से पैसा मांगा गया था, उन्होंने क्या किया, कितना रुपए दिया है, उस पर मोदी जी बोल भी रहे, चिल्लर जो तुम दे रहे हो हमें ये नहीं चाहिए। तो जो है अलग देश तो पैसे दे नहीं रहे, तो खुद ही कुछ जुगाड़ करना पड़ेगा, उसी का एक विकसित रूप हमें देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें भारत के बारे में कि भारत में क्या स्थिति है, पशुओं को लेकर भी, मीथेन गैस के उत्सर्जन को लेकर भी, और यहाँ पे हम क्या कैसे करें, देखो आपको ऑलरेडी बताया था मैंने। मीथेन गैस के मामले में विश्व में 3rd नंबर पर है उत्सर्जन में, 3rd नंबर पर है। 48% जो मीथेन का उत्सर्जन भारत में होता है ना, वो पशुओं के माध्यम से ही हो रहा है, ठीक है, मवेशी ही कर रहे हैं। वर्ल्ड में 100 करोड़ है ये, ठीक है, थोड़ा ठीक कर लेना भाई, करोड़ है ये, 100 करोड़ से ज़्यादा गाय हैं, जिसमें 31 करोड़ भारत में है। उसके बाद जो है ब्राज़ील है, चीन है, और फिर अमेरिका, अलग अलग देशों में ये कुछ स्थिति है। अब जो है हम जिसकी बात कर रहे थे डेनमार्क की, ये रहा डेनमार्क, ओके। तो कंट्री है ये हमारी, और इसके अलग अलग जगहों को सब कुछ यहाँ दर्शाया गया है। पूरी कंट्री है, लगभग 400 जो है द्वीपों का समूह है, टोटल 400 द्वीपों का समूह है, ओके। कोई नहीं, कमेंट करके बताइएगा कि इसकी राजधानी क्या है। अगर बात करें फैक्ट्स की, डेनमार्क जो है एक यूरोपीय देश है, उत्तरी यूरोपीय देश है, ठीक है, याद रखना है, उत्तरी यूरोपीय देश है, शायद इसको नार्डिक कंट्रीज़ भी बोलते हैं। सीमा सिर्फ और सिर्फ जो है जर्मनी से लगती है, जर्मनी मात्र इसका पड़ोसी देश है। राजधानी है कोपेनहेगन, जो हमें उसमें दिख नहीं रही थी, ठीक है, फिर से ढूंढते हैं, चलो कोपेनहेगन दिख रहा है, यह रहा कोपेनहेगन जो है इसकी राजधानी है। और ड्रेनिस क्रोनर जो हमने पढ़ा, जिस पर जो है एक तरीके से पेमेंट किया जाएगा टैक्स का, तो ये यहाँ की ऑफिशियल जो है मुद्रा है, ओके, करेंसी है। तो ये रहा हमारा आज का आर्टिकल, जिसमें हमने पढ़ा कि डेनमार्क विश्व का ऐसा पहला देश बना है जो है पशुपालकों पर लगा रहा है, जो अगर गाय डकार लेगी मीथेन गैस का उत्सर्जन होगा उस पर टैक्स लगेगा, ठीक है। तो 40 यूरो और जो है लगभग 700 समथिंग क्या बोलते हैं क्रोनर मुद्राएं, ये इनकी समय सीमा, मुद्राओं की सीमा है कि मिनिमम ये है, और बढ़ा करके बाद में जो है वो कर लेंगे। भारतीय रुपयों में बात करें अगर तो
पहला अभी जो है 3600 रुपये समथिंग है, बाद में जो है इसको 9100 रुपये तक ले जाने की बात की गई है। ठीक है, तो ये रहा हमारा आज का आर्टिकल। आई होप आपको समझ में आया होगा, अच्छा भी लगा होगा। अगर क्लास अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, सारे वीडियो टाइम से मिले इसके लिए बेल आइकन जरूर दबाइएगा। हैव अ गुड डे, थैंक यू।